मिस्टर पप्पू प्लीज पिकअप द कॉल। पप्पू जी आप कहाँ पर हैं? आपका फ़ोन का घंटी बहुत देर से बज रहा है, कृपया करके अपना फ़ोन उठा लीजिए पप्पू जी। पप्पू जी प्लीज पिकअप द कॉल। पप्पू जी आपसे कोई बहुत ज़रूरी बात करना चाहता है, कृपया करके अपना फ़ोन उठा लीजिए पप्पू जी। पप्पू जी प्लीज़ पिकअप द कॉल।